सुबह सुबह पुकलिन में कथी हो गया जुम्मा भाई वो पाइप फट गया हो मतलब। हैं? पाइप फट गया। चढ़ जाओ ऊपर। क्या हो गया, पंचर हो गया क्या? पंचर हो गया तो चढ़ जाओ कूद जाओ फन जाओ। फिर चढ़ गया यार, क्यों चढ़ गया ऊपर? कूदने के लिए चढ़ा। ये देख सकते हो लोग बाहों में आ गया। टुनटुन भाई हमारा इधर घूम रहा है, देखो टुनटुन भाई इधर घूम रहा है। भाई फॉलो करो, लाइक करो, बहुत काम कर रहा है लोग, देख सकते हैं आप लोग। वो टुनटुन भाई ऊपर है।